पेंट करने से पहले अब ट्रैक्टर वॉशिंग कर लेते हैं, क्योंकि इनमें जो मिट्टी है ना वो पेंट को सूखने नहीं देगी, इसलिए हम वॉशिंग कर लेते हैं पहले। और इसको ये भी आराम से चिपक जाएगा, इस पर कंफर्टेबल हो गए। और इसकी वॉशिंग कर लेते हैं भाई। ट्रैक्टर वॉशिंग तो कर ली, पर एक बार हमको दुकान में जाना पड़ेगा, क्योंकि भाई ये जो स्टिकर है ना रेडियम टेप का है, हमें पेट्रोल लगा के उतारना पड़ेगा। ये अभी दुकान पे जाना पड़ेगा भाई। चलो आके मिलते हैं आपसे दुकान पे।